एक ही तरीके से बना देता हूँ। मोटा सा रोटी बनेगा, खाने में तो मज़ा आएगा ना। ये डाली जो गिरा पड़ा है ना, ये और किसी का नहीं, हाथी का काम है। ये टहनियाँ तोड़ा है इधर से। मैं जब घुस रहा था ना तो सामने भी मैंने देखा था टहनियाँ वगैरह टूटा हुआ। बारिश, क्या मज़ा आ रहा है यार बारिश का। हाँ हाँ हाँ। एक्चुअल में अभी मैं किस डर में हूँ, क्या फील कर रहा हूँ, ये मैं आपको बता नहीं सकता। बारिश का पूरा मौसम बन गया है। इससे पहले कि बारिश शुरू हो जाए कैंप फटाफट लगाना पड़ेगा। हाँ तो गाइस बारिश शुरू हो गया है। मैंने कैंप अच्छे से अभी लगाया नहीं है, बट कोई बात नहीं। अभी तो फ़िलहाल इतना भी लग गया है कि बहुत आराम से पानी से बच सकता हूँ। जब बारिश रुकेगा तो फिर अच्छे से अरेंज करेंगे इसको। तो इसको थोड़ा ऊपर करना है। अब बारिश बड़ी तेज़ शुरू हो गया है। अब चाहता हूँ कि थोड़ा अरेंजमेंट करता हूँ कि अभी जो है ना बारिश बड़ा तेज़ हो गया है। देखिए भीगना नहीं चाहिए। इधर भी बारिश का पानी पूरा आ रहा है, इसको भी अंदर कर लेता हूँ। लकड़ी लेके आओ, इसको चलते हैं, छोटा छोटा टुकड़ा करते हैं। बारिश हो रहा है, अगर आग जल गया ना तो मज़ा आ जाएगा। अब मुझे ऐसा लग रहा है ना कि मुझे भी एक कुल्हाड़ी लेना पड़ेगा, क्योंकि मैं कुल्हाड़ी नहीं रखा था। मैंने इसी से अभी तक अपना काम चलाया था, लेकिन ये टूट गया। तो देख रहे हैं, यहाँ से टूट गया है। कैंपिंग में अगर जल्दी पहुँचते हैं ना तो सबसे पहले लकड़ी इंतज़ाम करना चाहिए। ऐसे हम तो लकड़ी घर से लेके आए थे, क्योंकि यहाँ पे अभी बारिश कल से हो रहा है रांची में, तो यहाँ पे अभी सूखा हुआ लकड़ी मिलना तो इम्पॉसिबल था। ये वाला हम जो है ना ख़रीद के लेके आए हैं। मैंने इतना सारा लकड़ी जो है ना छोटा छोटा कर लिया है। तो अब इसको अरेंज करते हैं और इसको जलाते हैं। गीला है सारा जगह पे, तो अब कुछ अलग इंतज़ाम करना पड़ेगा इसके लिए। ये मैंने मंगाया था ऑनलाइन, और आज इसको यूज़ करके देखते हैं क्या मज़ा आता है इसमें। ये हमको लगभग 1000 रुपये के आसपास का मिला था। अच्छा हुआ कि मैंने फटाफट अपना कैंप लगा लिया। सोलो कैंपिंग में इतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए, तो मैं बहुत ज़्यादा अंदर नहीं हूँ, लेकिन हाँ लगभग 500 मीटर के आसपास अंदर घुसा हूँ। इधर है डीप जंगल, इस साइड में आगे जितना आगे जाएंगे ना और जंगल गहरा होता चला जाएगा। मैं आउटसाइड में ही हूँ, बाहर नहीं हूँ, मतलब जंगल के बीच पे नहीं गया हूँ। मैं थोड़ा साइड में ही हूँ, क्योंकि सिंगल हो सोलो में थोड़ा सा दिक्कत तो होता है। तो साइड में इसको और लेके आता हूँ कि इसका जो है ना ये ना जला दें।
इधर रखते हैं, है क्या यहाँ। थोड़ा अंदर का भी प्रोटेक्शन देख लेते हैं। तो आराम से जाते हैं। ऊपर चला गया तो मेरा तिरपाल ही जल जाएगा। बनाया जाए अपने लिए थोड़ा चाय, मज़ा आएगा। अभी थोड़ा सा बारिश जो है ना वो रुका है, या है, इसको रखते हैं इधर। इतना धुआं हो रहा है ना कि हालत पूरा ख़राब है। तो बुलाने का कोशिश करते हैं। जल्दी जल्दी जल्दी। चाय अपना उबल रहा है, लगभग अब हो ही गया है। अब चाय पीते हैं, बिस्किट है अपने पास, भूख तो लगा है। लगभग अभी 3 सवा 3 बज रहा है, तो आराम से चाय बिस्किट खाते हैं। बारिश और मस्त वाला चाय, जंगल में ऐसा बारिश हो जाए और वहाँ पे चाय मिल जाए, उससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता भाई। ठंड नहीं लग रहा, आग जल रहा है ना, और ठंड नहीं लग रहा, बड़ा मज़ा आ रहा है। मैं एक बार फिर से आ गया हूँ होराब जंगल में। यही है होराब जंगल। तो मैं अभी जंगल के बहुत ज़्यादा बीच तो नहीं गया, क्योंकि मैं सोलो हूँ, अकेले हूँ, तो मैं जंगल के बीच पे ना जाऊँ तो बेहतर। थोड़ा सा ही अंदर घुसा हूँ, लगभग 400-500 मीटर के अंदर लगभग अंदर घुसा हूँ। इस ओर से मैं आया था, उधर से, और इस साइड से जंगल जो है ना बहुत ज़्यादा घना होता चला गया। इधर बारिश का मज़ा जो आ रहा है ना, बहुत बहुत मज़ा आ रहा है। तो गाइज़, मैं निकला था कैंप से बाहर घूमने के लिए, वो रहा मेरा कैंप। बारिश अभी और तगड़ा वाला हो रहा भाई। आज बारिश रुकने का नाम नहीं ले रहा, बड़ा मज़ा आ रहा है। ऐसे ही बारिश मैं ढूंढ रहा था, बहुत दिनों के बाद मुझे मिला ऐसा बारिश। और मन करेगा तो फिर डिनर का तैयारी भी कर लेंगे। और बारिश, क्या मज़ा आ रहा है यार बारिश का। हाँ। ये डाली जो गिरा पड़ा है ना, ये और किसी का नहीं, हाथी का काम है। ये टहनियाँ तोड़ा है इधर से। मैं जब घुस रहा था ना तो सामने भी मैंने देखा था टहनियाँ वगैरह टूटा हुआ। तो भैया यहाँ पे हाथी तो हो सकता है। भाई अपना जो है ना चिकन वो ख़राब हो जाएगा, इससे पहले कि ये ख़राब हो, इसको आराम से मैरिनेट करके छोड़ देते हैं, ताकि अभी कम से कम इसको 2-3 घंटे लगेंगे बनाने में। 2-3 घंटे बाद में बनाऊँगा चिकन। बस बहुत ज़्यादा आ गया, इसको कर देते हैं मिक्स। इतना बारिश है ना कि मेरा कैंप में अंदर तक पानी जा रहा है। इसको थोड़ा सा और सेफ करते हैं, तो इसका सेफ्टी और बढ़ाना पड़ेगा मुझे, क्योंकि पानी जो है घुस रहा है।
डायरेक्ट हल्का सा बस बन जाए थोड़ा। अटक गया। ठंड बहुत ज़्यादा लग रहा है क्योंकि बारिश तो भाई हो रहा है, अभी ज़बरदस्त हो रहा है बारिश। तो चलिए अब बनाते हैं अपने लिए कुछ खाने के लिए। अंधेरा हो गया, लाइट जला लेते हैं। मैं थोड़ा आराम कर रहा था, बहुत देर आराम कर लिया। अब लाइट ये मज़ा नहीं आ रहा, ऐसे मज़ा आएगा। उल्टे ऐसे लगाते हैं इसको। अब चलते हैं हम अपने लिए बनाते हैं रोटी। थोड़ा सा आटा मैं लेके आया हूँ घर से, तो उसी को बनाएंगे आज रोटी। मुझे रोटी एक्चुअली में बनाने नहीं आता ना, तो मैं कभी रोटी कोशिश नहीं करता बनाने की। मुझे बेलना नहीं आता। मुझे ना बिना नमक का रोटी अच्छा नहीं लगता। मैं थोड़ा सा तो नमक डालूँगा, पानी डालते जाते हैं बस, तो ज़्यादा हो ना जाए। लकड़ी बहुत कम है मेरे पास, अब इसी में भी है ना, इसी में बनाना है पूरा खाना। देखते कैसे बनता है। काटता जा रहा हूँ और डालता भी जा रहा हूँ। मिर्चा भी डालना है यार, मिर्चा नहीं डाला मैंने। गड़बड़ी होता है, गड़बड़ी। एक्चुअल में लकड़ी अगर ये जल के ख़त्म हो गया ना, तो मेरा खाना शायद अधूरा रह जाए। इसलिए सबसे पहले तो फटाफट चिकन बनाता हूँ। ये रहा चिकन जो मैंने मैरिनेट करके रखा था। कुछ पीसेस जो है ना, वो मैं रोस्ट करूँगा, इसके लिए निकाल लेता हूँ। थोड़ा छोटा छोटा कर देता हूँ रोस्टिंग के लिए। प्याज जब हो गया है, चिकन को डाल देता हूँ। बड़े बड़े पीसेस हैं, टाइम लगेगा। चलिए अब ये सीख पे ना डालते हैं मस्त इसको, और बनाते हैं अपने लिए सीख कबाब। अरे ये तो बड़ी ईजिली घुस गया ये। लग गया अपना सीख। अब इसको भी साइड में रखते हैं ताकि ये बनता रहे। चिपक रहा था यार इतना जल्दी, अभी तो पानी छोड़ने का टाइम है इसको। पानी छोड़, थोड़ा पक, मज़ा आएगा ना। ये रहा अपना सीख कबाब, इसको भी धीरे धीरे सेक देते हैं। गाइस मैं चाहता हूँ कि सारा चीज़ एक साथ बन जाए, काम अपना जल्दी हो जाए, क्योंकि लकड़ी मेरे पास कम है। तो मैं इसको ना एक ही रोटी बनाऊँगा। ये देखिए मैं इसको एक ही तरीके से बना देता हूँ। मोटा सा रोटी बनेगा, लेकिन खाने में तो मज़ा आएगा ना। मेरा चूल्हा ना बूझ रहा है, तो इसको जलाने का कोशिश करते हैं। ये बड़ा अच्छा सिस्टम दिया भाई, हुक मारने का जरूरत नहीं है, बड़ा इसको घुमा देना है बस। अभी हल्का बारिश जो है ना वो थमा है, लेकिन भी हो रहा है, हल्का हल्का हो रहा है। इसको पलट देता हूँ थोड़ा,
अच्छा मत रह जाइए। थोड़ा बटर लगाते हैं इस पे। हाँ मज़ा आएगा, बटर लगेगा तो। टमाटर डाल देता हूँ भाई। हाथ जल गया मेरा। भरपूर भाई। अब डालता हूँ मसाला इसमें, थोड़ा सा हल्दी। ये जल भी जाएगा, थोड़ा सा लगेगा जब इसमें जाएगा कश्मीरी मिर्च। अब थोड़ा अच्छा दिख रहा है ना। और अभी मसाले बाकी हैं। तो ऑलमोस्ट बन गया है। मेरा डिनर जो है ना वो रेडी हो गया है। अब मैं जा रहा हूँ डिनर करने। देख रहे चिकन बन गया। इधर मैं रोस्ट कर रहा था, ये भी रोस्ट हो गया अपना। और जला पका सा रोटी ये भी देख रहे, थोड़ा जल गया है लेकिन बन गया है। नीचे इतना सारा चींटी आ गया है कि मेरा हालत ख़राब है। तो मैं इसको छोड़ के थोड़ा सा पैर ऊपर करके बैठ गया हूँ। और अब निकालता हूँ अपने लिए खाना। बहुत ज़्यादा चींटी काट रहा है मेरे को। अब निकालते हैं अपने लिए। गाइस अब टेस्ट करते हैं कि बना कैसा है। थोड़ा सा ही लेता हूँ पहले। अब ये है अपना रोस्ट और ये है रोटी। ऐसा भी रोटी खा के ट्राई करना चाहिए भाई। टेस्ट अच्छा है चिकन का। रोटी तो मैं ऐसा पहली बार खा रहा हूँ। थोड़ा सा लग रहा है कि और पकना चाहिए था। रात काफ़ी हो गया है, डिनर करके आराम से सोऊंगा। पूरा सामान फैला हुआ है, पहले तो सामान अरेंज करके आराम से सोना है, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा चींटी फैल गया है। सामान अभी भी बाहर बिखरा हुआ है। मस्त। तो गाइस मैंने डिनर कर लिया। सामान ऐसे भी बिखरा हुआ है, इसको अभी अंदर करेंगे आराम से। और अब टाइम है सोने का। मैं अभी बाहर निकल करके थोड़ा सा व्यू बाहर का देख रहा था। अकेले सोलो कैंपिंग ना इतना इजी नहीं है एक्चुअल में। अभी मैं किस डर में हूँ, क्या फील कर रहा हूँ, ये मैं आपको बता नहीं सकता, क्योंकि मेरे आगे घना जंगल है पूरा और मैं यहाँ पे अकेला हूँ। अकेले रहना बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ कि मैं आपको सोलो कैंप दिखा पाऊँ। अंदर जा कर के सो जाता हूँ, क्योंकि बाहर रहना मेरे लिए भी सेफ़ नहीं है। अगर आपको इस तरीके का फील लेना है कि कैसा लगता है कैंपिंग में, क्या फेस करना पड़ता है प्रॉब्लम, तो आप अगर रांची से हैं तो मुझे कमेंट करिए। अगर आपको मेरे साथ आना है कैंपिंग में तो आप आ सकते हैं। बस मेरे को मैसेज करिए, मैसेज में आपका सबका रीड करता हूँ। आप कमेंट करेंगे, मैं देखूँगा।
अगर आपको मन है तो आप आ सकते हैं मेरे साथ, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको लेकर आऊँगा, मैं देखता हूँ कि कोशिश करूँगा आपको फुल एंजॉय कराने का। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट। और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट तो ज़रूर करिएगा। अच्छा लगे बुरा लगे लेकिन कमेंट ज़रूर करिएगा। बहुत ज़्यादा नहीं भरूँगा, नहीं तो सिर्फ नीचे चला जाएगा। लपसील में अगर बहुत ज़्यादा ये भरा रहता है ना, लगता है कि कोई हार्ड चीज़ में सो हो गया। बेड लगभग अपना अरेंज है, थोड़ा सा फैला हुआ है बट ठीक है। स्लीपिंग बैग तो ज़रूरत है नहीं, तो मैं चलता हूँ अब सोने। इसको करते हैं बंद। ये देखिए एक मेंढक घुस गया मेरे अंदर कैंप में।